आसमां देते हैं ये दुआ, ताकि जीता रहे अपना हिंदुस्तान। देश के नाम अपनी जवानी लिखी। ये तो देख रहे हो ना गाइस, ये मेहनत का पसीना है हमारा। हम ये नहीं चाहते कि इस गड्ढे के कारण यहाँ किसी की जान जाए या किसी के साथ दुर्घटना हो। तो गाइस, ये हमने बहुत अच्छे तरीके से बचाया, ये देख सकते हो। तो गाइस, अगर आपको मेरा काम पसंद आया हो तो मेरी इस वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू गाइस। गाइस वीडियो को शेयर भी कर देना।